हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं मेरी 100 वर्ड पर मिनट टाइपिंग चैलेंज सीरीज़। इस सफ़र में मेरा एक ही लक्ष्य है, अपनी टाइपिंग स्पीड और एक्यूरेसी को बेहतर बनाते हुए 100 वर्ड पर मिनट तक पहुंचना। ये इस सीरीज़ की मेरी पहली वीडियो है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का टाइपिंग टेस्ट और देखते हैं मैं कितनी स्पीड हासिल कर पाता हूं।